हेलो फ्रेंड, मैं आर्यन आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल एके टेक पे। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले। और सब्सक्राइब करने के बाद एक नोटिफिकेशन बेल का आइकन आ जाएगा, उसे दबा दे ताकि मेरे चैनल के अपडेट्स मिल सके सबसे पहले आपको। और मेरे इस वीडियो को लास्ट तक देखें, तभी आपको इस वीडियो को समझ में आएगा। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और कमेंट करें। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो का हमारा टॉपिक है इमरजेंसी सोलर लाइट। मीन्स एक लाइट जो सोलर लाइट से भी एक एलईडी लैंटेन जो सोलर लाइट से भी चार्ज होता है। तो आज हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और पहला उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, दूसरा उसकी फीचर्स देखेंगे क्या क्या है। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मैंने अपने फ्लिपकार्ट के ज़रिए मंगाया था। ये एक इमरजेंसी लैंटेन है जो सोलर लाइट से भी चार्ज होता है। ये बहुत अच्छी तरीक़े से पैक करके मुझे फ्लिपकार्ट द्वारा भेजा गया है। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, आगे से बहुत अच्छे से फ्लिपकार्ट ने पैक किया है। मुझे तो ये 377 का मिला सब कुछ जोड़ के। आप चाहें तो और भी वेबसाइट्स पे चेक कर सकते हैं इसकी कितने दाम होगी। तो चलिए मैं इसे अब अनबॉक्स करता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं, ये अनबॉक्स हो रहा है। हमें अपना एलईडी लाइट मिल गया। ये हमारा कोई काम का नहीं। देख सकते हैं जिस तरह का ये एलईडी लाइट है, 6+1 एलईडी इसमें दिया गया है। इसकी बहुत सारी रिचार्जेबल कैंपिंग लैंटेन के रूप में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी ये 3 कलर्स में अवेलेबल है। पहला है गोल्डन, पहला देख सकते हैं आप, पहला है कलर गोल्डन, दूसरा है ब्लू और तीसरा कलर है ब्लैक जो मैंने अभी मंगाया है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये इसका चार्जिंग केबल है जो इस तरीक़े का प्लग में आता है। और ये साइड इस तरीके के चार्जर्स इसमें सपोर्ट करते हैं। और ये भी एक उनमें से एक है, रिचार्जेबल कैंपिंग लैंटेन सोलर रिचार्जर। ये देखिए, खास करके ये दिया गया है कि ये एक सोलर चार्जर भी है और इसमें आगे में एक टॉर्च की जैसे एलईडी दिया गया है। चलिए दोस्तों, इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। बहुत अच्छा से इसे पैक किया गया है, मुझे तो बहुत पसंद है। ये देखिए, इसे बाहर निकालते हैं। ये निकल गया हमारा बाहर। इसमें हमें मिले एक चार्जर, जिस तरीक़े का बताया उसी तरीक़े का है। इसका केबल इस तरीक़े का लगता है। और हमारा लेंट है, ये भी हमारा कोई काम का नहीं। ये अब खाली हो चुका है, फेंक दो इसे। चलिए, तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इस चार्जर के बारे में। ये एक 2 साइड पिन चार्जर है जो आपका लाइट में इस साइड लगाने का दिया गया है। यहाँ पे आप इसके इस तरीक़े से यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पर इस लाइट को आप 2 तरीके से चार्ज कर सकते हैं। पहला, इलेक्ट्रिसिटी के ज़रिए आप इसे चार्ज कर सकते हैं। दूसरा चार्जिंग आप इसे सोलर लाइट से भी कर सकते हैं। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले मैं इसे सोलर लाइट में चार्ज करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका बत्ती जो है वो जल नहीं रहा है, वो अभी बंद है। जैसे ही मैं इसे अपने घर के धूप में ले जाता हूँ, ये देखिए आप इसे जलते हुए देख सकते हैं। फिर मैं हटाता हूँ, ये बंद हो जाता है, फिर ले आता हूँ, जल जाता है। इस तरीक़े से इसे मैं धूप से भी चार्ज कर सकता हूँ और इस केबल के ज़रिए इलेक्ट्रिसिटी से भी चार्ज कर सकता हूँ। तो इसके चार्जिंग से जुड़े बात मैंने पता चली है कि कैसे चार्ज होगा। अब इस चार्ज करने के बाद ये किस तरह से जलेगा वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसमें इस तरीक़ा से 2 हैंडल्स दिए गए हैं जो लैंटेन की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये नीचे से बाहर निकलता है इस तरीक़ा से। जैसे देख सकते हैं, ये बत्ती जलने लगा। इसके लिए आपको कोई बटन नहीं दबाना है, बस सिर्फ इस लैंटेन को ऐसे इस तरीक़ा से खींचना है और ये निकल जाएगा। ये बहुत अच्छा रोशनी दे रहा है। मेरे रूम में रोशनी है, इसलिए रोशनी नहीं पता चल रहा है। अगर मैं अपना रूम का दरवाज़ा बंद कर दूं,
खिड़की बंद कर दूँ तो ये बहुत अच्छा से आपको रोशनी देगा। जैसे मैं दिखाता हूँ अभी आपको, देख सकते हैं आप ये कितना अच्छा रोशनी दे रहा है। इस स्टूडेंट लोग के लिए बहुत काम की चीज़ है। चलिए अब मैं अपना खिड़की खोल देता हूँ। पहले लाइट से आप इसे कैंपिंग लाइट की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब दूसरा लाइट इसका दिखाता हूँ, जो टॉर्च की तरह इस्तेमाल होगा। ये इस तरीके से पुश होकर बंद हो जाता है। दूसरा लाइट इसे इसका आगे की तरफ दिया गया है, जो आपका इजी तरीक़ा से जलेगा। ये मुझे सेफ्टी के लिए दिया गया था फ्लिपकार्ट की तरफ से। यहाँ पे इसका बटन है, ये देखिए एक क्लिक में ये बत्ती जल जाता है, दूसरा क्लिक में बंद। ये देखिए एक क्लिक में जलेगा बंद, जलेगा बंद। और ये इसका टॉर्च का फैसिलिटी है। इसमें दो किस्म के लाइट दिए गए हैं, 2 किस्म के चार्जिंग के तरीके दिए गए हैं। और एक यूनिक चीज़ इसमें ये है कि आप इससे अपना मोबाइल भी चार्ज कर सकते हैं। इसे आप पावर बैंक की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए मैं वो भी अभी आपको करके दिखाता हूँ। उसके लिए चाहिए हमें एक OTP केबल। ये आ गया OTP केबल। अब वो हमें अपना चाहिए लैंटेन, आ गया लैंटेन। अब इस जगह से, अरे यार, चार्ज करने के लिए तो हमें एक मोबाइल चाहिए। अब हमें चाहिए एक मोबाइल, आ गया मोबाइल। चलिए अब मैं दिखाता हूँ कैसे होगा। इस तरीक़ा से यहाँ पे एक घुसाने के लिए दिया गया है पिन होल्डर। इसे इस तरीक़ा से आपको घुसा देना है यहाँ पर। और ये जो आपका केबल है, दूसरा एंड है, इसे आपके अपने मोबाइल पे डाल देना है। देख सकते हैं जैसा कि मैं इसे यहीं से चार्ज कर रहा हूँ। जैसे ही मैं अंदर डालूँगा, देखिए क्या लिखा था इसमें, चार्ज प्लग्ड इन। निकालता हूँ तो चार्ज प्लग्ड आउट, चार्ज प्लग्ड इन, चार्ज प्लग्ड आउट। तो फ्रेंड आपके सामने है हमारा एक सोलर LED लाइट लैंटेन, जो आपको बहुत तरीके से काम में आ सकता है। तो फ्रेंड अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स।